इस आदमी ने जैसे ही छींक मारी तो सामने रखी लाश अचानक जिंदा हो गई। धीरे धीरे वो उसके तरफ बढ़ने लगी। डर के मारे आदमी की हवा टाइट हो गई। तभी उसको अपने पिता की एक बात याद आती है। वह जल्दी से अपने चारों तरफ एक रेखा खींच देता है। लड़की अंदर आने की कोशिश करती है, पर एक अदृश्य दीवार उसको बाहर ही रोक देती है। पुजारी उससे कहता है, चली जा चुड़ैल की बेटी। लेकिन लड़की हार नहीं मान रही थी। वह रेखे के चारों तरफ घूमने लगती है। डर के मारे पुजारी भी उसके साथ साथ घूमता रहा। तभी एक चिलगोजा मुर्गा सुबह का बाग देता है, जिससे लड़की फिर से अपने कब्र में जाने लगी। पर जाने से पहले उसने आदमी से दोबारा आने का वादा किया। ऐसा लग रहा था कि उसको आदमी से प्यार हो गया था। दरअसल आदमी गांव में पुजारी बनकर आया था ताकि वह गांव वालों को लूट सके, पर उसको यह नहीं पता था कि यहाँ पर सही में एक चुड़ैल है। अगली रात के लिए आदमी ने खूब शराब पिया था कि उसको डर न लगे। इसके बाद वह फिर से कमरे में गया और अपने चारों तरफ एक रेखा खींच लिया। नशे में वह चुड़ैल को उल्टा सीधा बोल रहा था, पर तभी ताबूत हवा में उड़ने लगता है और जोर जोर से घेरे से टकराने लगा। पुजारी का नशा पूरी तरह से उतर गया। घबराकर वह जोर जोर से ऊपर वाले का नाम लेने लगा, पर तभी ताबूत खुल जाता है और उसमें से लड़की निकलती है। वह किसी भूहाल में रेखे के अंदर आना चाहती थी, पर तभी चिलगोजा मुर्गा फिर से भाग देता है, जिससे लड़की फिर से जाकर ताबूत में सो जाती है। तब पुजारी गांव वालों को उसके बारे में बताता है, पर किसी ने उसका यकीन नहीं किया। अब आदमी ने फैसला किया कि